बहुत समय पहले की बात है। एक छोटे से गांव में रोहित नाम का एक लड़का रहता था। वो बहुत अकेला महसूस करता था क्योंकि उसके खेलने के लिए कोई दोस्त नहीं था। एक दिन उसे सड़क के किनारे एक छोटा भूखा और घायल सा कुत्ता मिला। कुत्ते की आंखों में डर था, लेकिन उम्मीद भी झलक रही थी। रोहित उसे अपने घर ले आया। उसने कुत्ते को खाना खिलाया, उसके घावों पर दवा लगाई और उसका नाम रखा शेरू। धीरे धीरे शेरू ठीक हो गया और रोहित का सबसे अच्छा दोस्त बन गया। दोनों हर दिन साथ खेलते, खेतों में दौड़ते और तालाब के किनारे बैठकर मछलियां देखते। अब रोहित कभी अकेला नहीं महसूस करता था। एक दिन गांव में चोरी करने वाले कुछ लोग आए। वे रोहित के घर में घुसने की कोशिश करने लगे। तभी शेरू ने जोर से भौंककर सबको जगा दिया। चोर भाग गए और गांव वालों ने शेरू की बहादुरी की खूब तारीफ की। रोहित ने शेरू को गले लगाकर कहा, तुम सिर्फ मेरे दोस्त ही नहीं, मेरे रक्षक भी हो। उस दिन से गांव के लोग भी शेरू को बहुत प्यार करने लगे।